हेलो किड्स, स्वागत है मेरे प्यारे बच्चों। आज इस नए वीडियो में आज हम लोग सीखेंगे 2D शेप और जानेंगे सभी कलर के नेम। चलिए बच्चों जान लेते हैं कलर के नेम। यह है हमारा ग्रीन कलर, वायलेट, येलो, ब्लू, लाइट ग्रीन और रेड। ये है हमारा ब्लैक कलर। फर्स्ट शेप है हमारा ट्राइपेजॉइड। क्या है किड्स? ट्राइपेजॉइड। सेकंड है हमारा स्माइल इमोजी। स्माइल इमोजी। सिलेंड्रिकल। सिलेंड्रिकल। सन। सन। अपर एरो। सर्कल। इनके अंदर